Welcome to my channel, guys. In today's video, I'm going to teach you nature and significance of management. So, management is a process of getting things done with the aim of achieving goal effectively and efficiently. किसी भी एम को अचीव करने के लिए जो हम काम करते हैं उस प्रोसेस को मैनेजमेंट कहते हैं, ओके? और इफ़ेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। तो इफ़ेक्टिवली इट मीन्स इफ़ेक्टिव, किसी भी काम को टाइम पे कंप्लीट करना उसे इफ़ेक्टिव बोलते हैं, और किसी भी काम को मिनिमम कॉस्ट में करना उसे एफिशिएंसी बोलते हैं, दैट इज़ एफिशिएंटली। ऑलराइट, तो इसको याद कैसे कर सकते हो आप लोग? इफ़ेक्टिव टी फॉर टाइम और efficiency C for cost. Okay, so now फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मैनेजमेंट। तो यहाँ कुछ फीचर्स है मैनेजमेंट के। फर्स्ट इज अचीविंग ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। ऊपर ही पढ़ा हम लोगों ने कि किसी भी एम को ये अचीव करने में हेल्प करता है, तो या सेकंड इज़ यूनिवर्सल। यूनिवर्सल इट मीन्स कि हर जगह यूज़ होता है, ऑफिस हो, फैक्ट्रीज़ हो या आपके घर हो। थर्ड, कंटिन्यूअस प्रोसेस। मैनेजमेंट ऐसा नहीं है एक बार करके छोड़ दे, इसे बार बार करना पड़ता है। डायनेमिक नेचर, ये मार्केट के हिसाब से चेंज होते रहता है। इनटेंजिबल फोर्स, 11th में आपने टेंजिबल इनटेंजिबल पढ़ा होगा। इनटेंजिबल मीन्स कि हम लोग इसको टच नहीं कर सकते हैं, ओके? सिक्स, ग्रुप एक्टिविटी। तो मैनेजमेंट में बहुत सारी चीज़ आते हैं जो सिंगल नहीं हो सकते, उसे ग्रुप एक्टिविटीज़ में ही किया जाता है। So that's it for today's video, guys. Thank you for watching.